एक दिन की बात है, एक बिल्ली खेत जोत रही थी और उसका दोस्त टाइगर हल खींच रहा था। बिल्ली पीछे से धक्का देकर मेहनत में उसका साथ दे रही थी। बहुत मेहनत के बाद केले के पेड़ में केले उगते हैं। जैसे ही बिल्ली केले तोड़ने जाती है, वहां अचानक एक भालू आ जाता है और जोर से चिल्लाकर बिल्ली को डराता है। डरी सहमी बिल्ली पीछे हट जाती है। तभी उसका दोस्त टाइगर वहां पहुंचता है और एक ही झटके में भालू को धक्का देकर दूर गिरा देता है। फिर टाइगर गुस्से में भालू से कहता है, कैसा लगा मेरा मजाक? अब तो लाइक और सब्सक्राइब कर दो दोस्तों।